गोइंग फॉर लैंडिंग। ओ भैया ये तो बड़ा टेढ़ा हो रही हो। अभी तो पूरा मेरा दिमाग आगे को गिर रहा है। पीछे तो पूरा खाली खाली है जहाँ से हम आ रहे हैं अभी। इधर है पूरा असली रोशनी। समंदर आ गया कहाँ? समंदर है बीच बीच में डेजर्ट एरिया है। आगे तो बड़ी रोशनी है। अभी बड़ा अच्छा दिख रहा है। पहले ना ये करूँ तो बड़ी लाइट हो जाती है, ऐसे करो तो असली दिखता है। अरे भैया अभी दिख रहा है असली। ये भी एक और पूरी लड़ी सी है ये सारे। हाँ हाईवे है, सीधा ऐसे जा रहा पूरा, फिर नीचे उतर रहे हैं पे। अच्छा ये वो कितना तेज हिल रही है तो एयर विंग खुले हुए हैं। दुबई में बज रहे हैं 6:43। अभी तो हम नीचे ही आ रहे हैं, बस धीरे धीरे आ रहे हैं भाई नीचे, आ गए हैं भाई नीचे। बहुत लाइट है आगे तो। हाँ नीचे हो रहा है। अभी ना प्लेन ऐसे को है, ऐसे जा रहे हैं। होने वाले हैं बस अब तो। ओ ये तो बड़ा ही पास हो
गया अब तो। अब बस सुपर कार दिखेंगी। आगे ओह नो भैया लैंड। टायर टच हो गए। वो है टायर टच। यस ब्रेक। ओ ये देखो पूरा ब्रेक मार दी। ये हुर्रे हेलो दुबई। पूरी ब्रेक। क्या अब तो जो मर्जी कर ले, जमीन पे भाई कितने बड़े बड़े प्लेन हैं इधर तो, बहुत ही बढ़िया। हाँ पापा कह रहे थे वो बोइंग लेट्स गो। दूसरा सिटी देख रहे हैं। कौन सा रनवे है ये? रनवे अहेड 12 आवर। देखना जरा, दुबई में देखना फ्लाइट कैसे करती है। खड़े में इतनी नहीं उतरेगी, हर एक मिनट में उतरती है। थैंक यू भाई, पायलट लैंड करा दिया। Requesting passengers to kindly remain seated with your seatbelts fastened. सभी यात्रियों से निवेदन है कि आप अपने स्थान पर बैठे रहें और कुर्सी की पेटी बांधे रखें। कृपया ध्यान दीजिए, अब हम दुबई पहुंच गए हैं। धन्यवाद। May have attention please, we have arrived to Dubai. Thank you. पहले पता चल गया था कोई क्या लगने की तरह पता चल गया अब आप मोबाइल फोन्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपसे निवेदन है कि द्वार खुलने के बाद कृपया विंडो शील्ड्स बंद कर दें और एयर वेंट्स खोल दें। आप अपनी सीट पॉकेट ठीक से देखें ताकि आपका कोई सामान जैसे सभी यात्रियों से निवेदन है कि वो अपने स्थान पर बैठे रहें, कुर्सी की पेटी बांधे रखें। धन्यवाद। Requesting all passengers to kindly remain seated with the seat belts fastened please. Thank you. अभी तो उतारी है। सीट बेल्ट का संकेत बंद होने तक कृपया आप अपनी कुर्सी की पेटी बांधे रखें। अच्छी सामान कक्ष सावधानी से खोलें और अपने सामान की पहचान कर लें। विमान से उतरते समय अन्य यात्रियों से पर्याप्त दूरी बनाए रखें। अपनी यात्रा में इंडिगो को शामिल करने के लिए धन्यवाद। You are free to use your mobile phones now. We request you to close the window shades and open the air vents after the doors open. Please check the seat pocket for any personal belongings like earphones or spectacles. Do remain seated until the aircraft comes to a complete stop and the seatbelt sign is switched off. Open the overhead bins carefully and ensure you have the right bag with you. For your own safety, please maintain safe distance और भी while आगे in plane. planes हैं। Thank you for flying with Indigo. See you next time. See you next time. जहाज तो पता इतने बड़े टैंक भी लेके जाते हैं। ओह माय और गॉड। बहुत खास सामने तो बहुत बड़ा है ये। करने लगा जहाँ मर्जी भेज सकते हैं आप। क्या क्या प्लेन क्यों? प्लेन ठंडा तो इसकी वजह से हो रहा था। हाँ तो इसी की वजह से
कान बंद होते हैं। भाई रोको यार, मुझे सुपर कारें देखनी है हमें बाहर जाते ही। इतना बड़ा वो है, एकदम गर्म ज्यादा तो नहीं आएंगे वहाँ से। ना उसको ले सकते, एयरपोर्ट इतना बड़ा है। एक बार ऐसा सपना आ रहा था कि हमें लोग प्लेन ऐसे लेके जा रहे हैं सड़कों के बीच में, ऐसे चल रहे नीचे मतलब आपने पहले ही ये सब सड़कों के बीच में से लेके जा रहे हो, हम तो ऐसे जाते हैं। वो देख के आ रहा है। हाँ वो जा रहे हैं। भाई अभी रोकेगा कब? घर होटल ही पहुंचाएगा क्या ये? यही फ्लाइट है, तो यही आती है, यही जाती है, अभी यही मतलब सुबह जाएगी 10:30 बजे यही जाएगी। कहाँ? चंडीगढ़? हाँ, क्या बोल रहे? बोर हो रहा होगा पायलट तो पूरा। फिर शाम को फिर आएगा, फिर रात यहाँ रुकेगा, फिर सुबह जाएगा। चेंज होते हैं ना पायलट, वही थोड़ी उड़ाते हैं। कर दूँ?